कैसे दूर हो गया? मानव शरीर से गहरे जुड़े ऋषि मुनियों के ज्ञान को इंसान कैसे भूल गया? वह इस बात से अनजान कैसे हो गया कि नाभि सभी बीमारियों की जड़ है? आज इंसान तरह तरह की बीमारियों से ग्रस्त है, कहीं शारीरिक कष्ट से परेशान तो कहीं मानसिक रूप से दुखी। तरह तरह के रोगों में घिरे होने के कारण भटक सा गया है। अपने रोगों को लिए मारा मारा फिरता है, जबकि उसे ईश्वर ने स्वयं ही इस अद्भुत शक्ति से नवाजा है। उसे कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं।